अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ये पार्ले कंपनी की है जी, कील मुहासों के लिए। बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। और ये इसके को आप पढ़ना चाहें तो ठीक हो गया। इसका तरीका इस्तेमाल वगैरह ये सारा कुछ इसके अंदर लिखा हुआ है। तो इसकी अनबॉक्सिंग आपसे शेयर कर रहा हूँ। ये है जी ट्यूब है जी, इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं कील मुहासों के लिए। तो होप कि ये अनबॉक्सिंग आपने 9 मार्क्स की पसंद की होगी। टेक केयर, गुड बाय।